बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल कुक क्योर एंड शेयर। और जैसा कि आपको चूल्हे पे पड़ी पतीली में पानी नज़र आ रहा है और आप जानते हैं कि आजकल सर्दियों का मौसम है और हर दूसरा बंदा आपको खांसता छींकता बुखार में फ्लू में ज़ुकाम में मुब्तला नज़र आएगा, क्योंकि ठंड भी बहुत गज़ब की पड़ रही है। तो इसी सिलसिले में आज मैं आपसे एक अपनी बहुत ही आजमूदा इफेक्टिव रेमेडी जो है ना वो शेयर करने जा रही हूँ। तो बहुत ही ये मेरा आजमूदा नुस्खा है जो कि कोरोना के दौरान भी मैं इस्तेमाल करती रही हूँ। और ये है कि जी नज़ला ज़ुकाम फ्लू खांसी बुखार के लिए एक इफेक्टिव सा कहवा अगर आप रोजाना पीना चाहें तो कोई मसाइका नहीं है, बिल्कुल ये आपको नुकसान नहीं देगा। लेकिन अगर आपको नज़ला जुकाम खांसी है बच्चों को बड़ों को, तो फिर तो ये तीर बा हदफ नुस्खा है कि ये फौरी तौर पे असर करता है। ये नहीं मैं कहती कि पीते साथ ही आपका नज़ला जुकाम खांसी रफू चक्कर हो जाएगी, लेकिन एक दो दिन आप पिए लेकिन आपको फायदा जरूर देगी। आपकी बंद नोज और जो ना वेंस को खोल देगी। इसके लिए लास्ट तक वीडियो देखिएगा। मैं एक बहुत अहम जो है ना आपसे कुछ टिप शेयर करूंगी जिससे फौरी तौर पे आपका बंद नोज खुल जाता है, आपके चेस्ट पे जमा हुआ बलगम भी खत्म हो जाता है। बच्चों को बड़े तो पूरा कप पी सकते हैं। अगर आपका बीपी हाई नहीं है, हाई ब्लड प्रेशर वाले थोड़ी सी एहतियात कर लें, वैसे तो कोई नुकसानदेह चीज़ इसमें नहीं है। और छोटे बच्चों को 4-5 साल से कम उम्र बच्चों को 1 से 2 टीस्पून दें, इससे ज़्यादा मत दें। लेकिन बड़े बच्चे जो है वो आधा कप पी सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ये थोड़ा सा गर्म हो रहा है तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं इसमें डालूंगी 1 पीस दालचीनी का। ये बहुत अच्छे और इफेक्टिव आप खानों में डालते हैं गरम मसाले के तौर पे, और आज कहवे में भी डालिए। और मैं थोड़ा सा ज़्यादा बना रही हूँ। अगर आप 1 कप बनाएंगे तो हाफ बड़ी इलायची यूज़ करें। मैं क्योंकि ज़रा ज़्यादा बना रही हूँ, जैसा कि आपको पानी नज़र आ रहा है, तो मैं पूरी बड़ी इलायची डाल रही हूँ। और मैंने लिया है एक जो है ना जवा लहसुन का, और ये छोटा सा पीस अदरक का। इनको लहसुन को मैं इसी तरह डाल दूंगी, इसका असर निकल जाएगा, क्योंकि बच्चों को इसका फ्लेवर पसंद नहीं है। आप कुचल के भी डाल सकते हैं। और अदरक को जो है ना मैं अच्छी तरह कुचल के डालूंगी। तो ये मैंने अच्छी तरह कुचल के डाल दिए। आप सर्दियों में ख़ास तौर पे जो आपकी रेगुलर घर में चाय बनती है उसमें भी अदरक ज़रूर डाला करें। मेरे घर में तो हर टाइम चाय में अदरक डाली जाती है, उससे भी आपके गले की खराश नज़ला ज़ुकाम खांसी में बहुत फ़ायदेमंद है। मैंने डाल दिए और ये इनको थोड़ा सा पकने दें। और अगर चाहें तो इसके अंदर चंद सौंफ भी डाल सकते हैं। और ये मैंने डाल दी है थोड़ी सी ग्रीन टी। ग्रीन टी आप वैसे भी पिए, वेट लॉस के लिए भी बहुत अच्छी है। और खाने के बाद पीने से खाना बहुत अच्छी तरह हजम होता है। जी, तो इसका जब तक खूबसूरत सा कलर आता है, और मैं इसमें आप डालती हूँ अपना सीक्रेट इंग्रेडिएंट, 3 से 4 काली मिर्च, ब्लैक पेपर, और एक जो है ना सब्ज़ इलायची। ये थोड़ी सी खुशबू के लिए, फ्लेवर के लिए डाल दी है इलायची। और ये भी बहुत अच्छी होती है, आपका सीना साफ करती है, गले की खराश को दूर करती है। और इसको अच्छी तरह फेंट लें। और अब मेरा लास्ट एंड सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स जी, तो वो है, जी हाँ आप बिल्कुल सही समझे, ये है अजवाइन, जो कि हम खानों में फ्लेवर के लिए यूज़ करते हैं, निज़ाम की खराबी के लिए यूज़ करते हैं। तो इस कहवे में भी हम ये चंद पिंच डाल देंगे। और
इसका फ्लेवर तो खैर बहुत अच्छा होता है। कहवे में तो इसके लिए हम फ्लेवर के लिए नहीं डालते। इससे आपकी बंद रगें खुल जाती हैं। नोज़ अगर बंद हो तो वो भी खुल जाता है, और बंद आवाज़ को भी खोलती है। और तो वो वैसे मैं अभी डालने के मूड में तो नहीं थी, वो बंद आवाज़ से मुझे जो है ना एकदम से ख्याल आ गया कि अगर आपका गला भी ख़राब है और आपकी आवाज़ ख़राब है, गला बैठ गया है, तो फिर आप एक लौंग भी इसमें डाल दें। लेकिन मैं इस टाइम नहीं डाल रही, ज़्यादा गर्म हो जाएगा। कि मैं आपको ये बता रही हूँ कि अगर आपका आवाज़ ख़राब है, गला बैठ गया है, तो फिर आप लौंग ज़रूर डालिएगा, क्योंकि लौंग जो है ना आपकी बैठी हुई आवाज़ को ठीक करता है। वैसे भी आप पानी में लौंग को पीस के या इसी तरह गर्म पानी में डाल के तो उसके आप गरारे कर सकती हैं, उससे भी आपकी बैठी हुई आवाज़ ठीक हो जाती है। तो इसको 1 से 2 उबाली आए, इसको उतार लें। इसमें हमने शुगर ऐड नहीं की, क्योंकि कहवा जो है इसमें अगर हम हनी डालेंगे, शहद डालेंगे, तो ये ज़्यादा असर करेगा। और हाँ जी, अब हमारा कहवा बन के तैयार हो चुका है। तो आप भी एक बार सर्दियों में आजमा के, तो इन सर्दियों में इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। बच्चों को एंटीबायोटिक के बजाय घरेलू रेमेडीज़ पे, होम रेमेडीज़ पे, घरेलू टोटकों को थोड़ा सा आजमाएं। ये बुज़ुर्गों के आजमूदा होते हैं और ये बहुत ही इफ़ेक्टिव होते हैं। ये जड़ी बूटियां जो हैं ये एंटीबायोटिक की निस्बत ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं। तो एक बार आप इस कहवे को ज़रूर आजमाइएगा, इंशाल्लाह ताला आपको बहुत फ़ायदा देगा और इसके बाद आप इसको बार बार बनाना चाहेंगे। तो मैंने इसमें चीनी नहीं डाली, मैं इसको डिश आउट करके इसको कप में डाल के तो उसके बाद इसमें वो हनी ऐड करूँगी, और आप अगर चाहें तो इसमें लेमन भी ऐड कर सकते हैं। जी, तो हमारा कहवा बन के तैयार हो चुका है, और इसमें अब हम अपने टेस्ट के मुताबिक इसमें हनी ऐड करेंगे। जी, तो ये मैं इसमें अब हनी ऐड करूँगी। हनी भी गले के लिए बहुत अच्छा है। अगर आपका गला ख़राब है, आपको खांसी है, तो आप नीम गर्म पानी में शहद डाल के पिएं। इंशाल्लाह ताला आपका खांसी और फ्लू का मसला ठीक हो जाएगा। और अगर आपके गले में रेशा गिरने का मसला है कि बार बार आपको गला साफ करना पड़ता है, तो उसके लिए भी ये बहुत उम्दा नुस्खा है। ये लेमन, चंद ड्रॉप आप इसमें लेमन के ऐड करें। वाह, एक ज़बरदस्त ड्रिंक बन के तैयार हो चुका है, जो कि खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, फ्लू के लिए बहुत इफ़ेक्टिव है।